सुछि आउ एक लघुचाप ओडिशा उपरे थिबा घूर्णिबलय प्रभाव रे आसंता काली सुद्धा आउ एक लघुचाप सृष्टि हेबार संभावना रही यार प्रभाव रे पुणी बर्षिब 24 और 25 तारिख में बढ़िबो वर्षार परिमाण 24 तारिख पर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक मयूरभंज केन्दुझर और ढेंकानाल पई ऑरेंज वार्निंग जारी होईछि ए सबु जिल्लार जिल्लापालंकु अलर्ट करिसेंती एसआरसी फल 26 तारिख पर्यंत 4 दिन प्रबल वर्षा होई पारे एही समय 40 रु 50 किलोमीटर बेगरे पवन बही पारे तेणु मत्स्यजीवी को समुद्र भितर को न जिबाकू परामर्श दिया जायछि। आज भी राज्यर किछि स्थान रे वर्षा संभावना रही। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं तार आखपाख अंचल में 23 तारिख एक लघुचाप सृष्टि होबार अच्छी यार प्रभाव सारा राज्य उपरे कौन रहिबो केउ जिलापति यह अधिक बर्षिब बा केउ जिलापति अधिक केतोटी जिला रेड वार्निंग बा येलो वार्निंग जारी कराई से बाबद अधिक आलोचना करवा आम सहित अच्छा पाणीपाग विशेषज्ञ चरण बेहरा सार सार स्वागत करुच्ची कार्यक्रम को सार कौन कहे तीनोटी लघुचाप जाइए चतुर्थ लघुचाप 23 तारिख में आसूची केउ जिलापति अधिक फोकस रहिबार आवश्यकता अच्छी केउ जिला उपरे यार अधिक प्रभाव रहिबो सर देखु आमर आसंता काली जो गोटे लो प्रेशर सृष्टि होबार संभावना रोचे आमर उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं तार आसपास एरिया रे तार प्रभाव में आमर मेनली नॉर्थ ओडिशा उपरे तार प्रभाव टिके बेसी रहिबो ता द्वारा आमर जो बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर यही सब जगह गुड़ाक जो नॉर्थ को रहा तार ऊपर टिके प्रभाव बेसी रहिबो तेणु से एरिया रे वर्षा टिके बेसी हबो किंतु आमे आमे जदि देखिबा जे गत 24 घंटा भितर आमे जो रेनफॉल देइथिले किछि स्थान रे हबो से अनुसार जदि देखिले कि आमर किछि स्थान रे भी वर्षा हेइ जाइछि जोटा कि आपणकर मालकानगिरी 38.4 आउ रही आमर केउझर 23.2 एभला विभिन्न जगह वर्षा भी हो जाइए आसंता जो 24 घंटा पर आम फोरकास्ट करिचु आमे देइचु जे उत्तर ओडिशार केतेक स्थान रे एवं जो दक्षिण ओडिशार अल्प किछि स्थान रे वर्षा किंबा घड़घड़ी सहित वर्षा हबार संभावना रहुछि ता सहित हेवी रेनफॉल वार्निंग दिया है केतेटा डिस्ट्रिक्ट जो नॉर्थ ओडिशा रे रहिला से डिस्ट्रिक्ट को हला बालेश्वर मयूरभंज भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर केउझर देवगढ़ एवं जाजपुर ये सब डिस्ट्रिक्ट गुड़ाक वर्षा किसी हम आसंता 24 घंटा सर जो यह सर्कुलेसन हो 24 तारिख 25 तारिख आड़ यार प्रभाव अधिक रही रूप से हाँ ये सृष्टि होगा पर 24-25 आड़ को जमी कहले जे यार प्रभाव आस्ते आस्ते बढ़िबो एवं ता द्वारा आमर नॉर्थ ओडिशार प्राय अधिकांश स्थान रे वर्षा हबार संभावना रहुछि। धन्यवाद सर जमती आम सहित आलोचना करते चरण बेहरा सार तांकर कहवा कथा होउछि जो 23 तारिख रे जो लघुचाप सृष्टि होबाक जाउछि तार प्रभाव अधिक उत्तर ओडिशा रे देखिबाकू मिलिबो। भुवनेश्वर वीडियोग्राफर विघ्नेश्वरଙ୍କ सह चिन्मय पटनायक कलिंग टीवी।